हे गाइस, स्वागत है आपका आयुर्वेदिक जानकारी में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों वैद्यनाथ की तरफ से आने वाली फीवर का टैबलेट्स के बारे में। जानेंगे इसके उपयोग क्या होते हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, उपयोग करने का सही तरीका क्या होता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। फीवर कट दोस्तों एक आयुर्वेदिक दवाई है जो वैद्यनाथ फार्मा की आती है। इसकी कीमत लगभग 120 से 25 रुपये आती है, जिसमें 100 टैबलेट्स आपको देखने को मिल जाती है। ये आपको ऑनलाइन साइड में, ऑफलाइन साइड में आसानी से उपलब्ध हो जाती है, यानी मेडिकल स्टोर में भी आसानी से मिल जाता है। इसका जो इंग्रेडिएंट्स होता है, इसमें दोस्तों आपको दो इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें होता है महासुदर्शन चूर्ण एंड दूसरा जो होता है वो कुटकी होता है। कुटकी चूर्ण में फॉर्म में ही अवेलेबल होता है। महासुदर्शन जो होते हैं दोस्तों, ये एक पॉली हर्बल आयुर्वेदिक दवाई होती है जो फीवर के सभी प्रकार के रोगों में उपयोगी होता है। अब इसके साथ साथ इसके बाद में उपयोग की भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कभी किसी को क्या होता है कि फीवर बहुत लंबे समय तक रहता है, जैसे कि कभी कभी क्या होता है कि लोगों को फीवर बना रहता है, तो जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो उसमें अगर आप एलोपैथिक दवाइयों को थक गए हैं खा खा के, तो आप आयुर्वेदिक दवाई का इसमें सेवन कर सकते हैं। ये सभी प्रकार के फीवर में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। यानी कि जैसे आपका पुराने से पुराना फीवर है, नए से नए फीवर है, मतलब बहुत पुराना हो गया फीवर नहीं उतर रहा है, सर्दी हो रही है, मलेरिया का फीवर है, टाइफाइड फीवर है आपका, ये साथ में और क्या करता है, इसके फायदे जो होते हैं वो पाचन को इम्प्रूव करता है, भूख में बढ़ाने में मददगार साबित होता है और ब्लड इन्फेक्शन को भी दूर करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। यानी अगर ब्लड में कुछ इन्फेक्शन हो गया है तो उसको बाहर निकालने में भी उपयोगी साबित होता है। साथ में ये इम्यूनिटी को इम्प्रूवमेंट देने में मदद करता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे इन्फेक्शन को रोकने डिफेक्ट इसके कुछ भी नहीं देखने को मिलते हैं और बहुत ही अच्छे इसके फायदे ही फायदे देखने को मिलते हैं। अब दूसरा जो इंग्रेडिएंट आता है वो कुटकी होता है, जो आपके लीवर के फंक्शन को भी काम करने में मदद करता है। यानी लीवर का बढ़ना होता है या फिर स्प्लीन का बढ़ना होता है, जिसको प्लीहा कहते हैं, बढ़ने जैसे रोग में भी इसका कुटकी का यूजेबल होता है। साथ में ये कुटकी की वजह से कई सारे फायदे निकल के आते हैं। वेट लॉस करने में मदद करता है, आपके हार्ट को इम्प्रूवमेंट देता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में उपयोगी साबित होते हैं। ऐसे ही दोस्तों दोनों के फायदे एक ही जैसे होते हैं, आपके फीवर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होते हैं। जैसे भी आपको फीवर है, पुराने से पुराना, नए से नए फीवर, सभी प्रकार के फीवर में आप फीवर कट टैबलेट्स का यूज़ कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आपको फीवर कट से मिले। अगर आप महासुदर्शन चूर्ण या कुटकी चूर्ण आपको बाहर से मिलता है तो आप वहां से जाके आसानी से परचेज इसको कर सकते हैं। इसको उपयोग करने का तरीका क्या होता है, जो वैद्यनाथ का फीवर कट आता है, एक टैबलेट दिन में 2 से 3 बार इसको दिया जा सकता है। अगर ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन होती है तो डॉक्टर की सहायता से ही इसको लिया जाना चाहिए। वैसे इन दवाई को दोस्तों फिजिशियन की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि एक आयुर्वेदिक दवाई है। साइड इफेक्ट्स दोस्तों इनके कुछ भी नहीं होते, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी पे काम करता है। अगर आपका इम्यूनिटी इंप्रूवमेंट होता है, इम्यूनिटी अच्छी रहती है, प्रतिरोधक क्षमता बनी रहती है बराबर, तो आपको कोई भी रोग जल्दी से प्रॉब्लम नहीं करता है। तो वीडियो में दोस्तों यही था फीवर का टैबलेट्स के बारे में पूरी जानकारी। वीडियो में कुछ डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। पर्सनल मैसेज के लिए इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, इसका बाय लिंक भी दिया है और आप फॉलो भी हमें वहाँ से और अदर साइड पर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता है नए वीडियो में। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।